दोस्तों ये टेम्पो ट्रैवलर, इसमें ये देखो, ये लाइट नहीं आ रही, मीटर में कोई नहीं, एक लाइट आ रही बस बैटरी वाली, इसका फॉल्ट नहीं मिल रहा। हाँ, यही है पंगा, यही है। ये देखो खुद ही पहाड़ निकली चुईया, कहाँ कमी निकली भाई साहब, कितना कुछ खोलना पड़ गया इसमें। यहाँ देखो, ओ भाई, एक तार के चक्कर में देखो कहाँ टूटी हुई है भाई साहब। मीटर में लाइट ही नहीं आ रही थी, इसके चक्कर में गाड़ी मिसिंग कर रही थी। अब हो गई गाड़ी की प्रॉब्लम सॉल्व।